हाँ हेलो अस्सलाम वालेकुम। इधर ही है, देखो जरा बाहर निकल के इंस्पेक्शन कर रहे हैं प्लान में और पीछे जरा नजर मारें बड़े। बस बस ठीक है ठीक है। नहीं बहुत ज़्यादा है वो ये। बस खान भाई इसका ये ध्यान ना अप डाउन ना हो, ऊंचा नीचा ना, एक जैसा लेवल हो जाए, ठीक है बस। वो तुम्हें मुझे पता है लेकिन ठीक है ठीक है। सिंगल साइड ही हुई है, ये तारा टाइट कर रहे हैं।
नहीं कह रहा था नहीं भाई ये तो आपकी मर्जी है, जो मशीन जाने देंगे तो हम ले जाएंगे, नहीं जाने देंगे। और मैं क्या